क्या आपको पता है समुद्र की सबसे अजीब और कीमती चीज कचरा भी हो सकती है? दरअसल ये है एम्बरग्राइस, जिसे स्पर्म व्हेल अपने पेट से बाहर निकालती है। ये दिखने में तो पत्थर या मोम जैसा लगता है, पर इसकी कीमत लाखों करोड़ों तक पहुंच सकती है। असल में परफ्यूम इंडस्ट्री में इसे फ्लोटिंग गोल्ड कहा जाता है, क्योंकि ये खुशबू को लंबे समय तक टिकाए रखता है। सोचिए, व्हेल का ये कचरा इंसानों के लिए खजाना है। इसकी कीमत भले ही ज्यादा हो, पर इसे खोजना उतना ही मुश्किल है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए, मेरे प्यारे होमोसैपियंस।